ये है मेरी चिकन थाली प्लीज़ तो ये देखें। और मैं अगले वीडियो डाली हूँ यूट्यूब पे, तो मेरे चैनल को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और मुझे सपोर्ट करें। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट कीजिए। आगे ऐसी वीडियो देखने के लिए मिलता रहेगा। ये मेरी प्यारी सी सैलेड और ये है बाजू में मेरे बच्चे का खाना, और बहुत ही यूनिक तरीके, बहुत ही टेस्टी मुझे लगने वाला, क्योंकि इसका कलर से ही लग रहा है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ऐसी वीडियो मिलता रहेगा।